एलजी का सबसे लेटेस्ट मॉडल इस वक्त हमारे पास मौजूद है। ठीक है, इन्वर्टर फ्रिज है। और ये इसका फ्रिज पोजिशन है। ठीक है, मैं इसका कंप्रेसर चेक करवा देता हूँ, इसमें कौन सा कंप्रेसर लगा होगा। ठीक है, ये इन्वर्टर कंप्रेसर इसमें लगा हुआ है। ये इसका ट्रे है, इसके अंदर कंडेंसर फैन मोटर नहीं लगा हुआ। ठीक है, यानी कि आपको पीछे फ्रिज की सर्विस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर कंडेंसर वगैरह और लगा होता है, इसको डस्ट वगैरह की ज़रूरत नहीं है।